ਸ਼੍ਰੀਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ। ਹਰ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਸਟੱਡੀ ਵੀਜ਼ਾ ਐਕਸਪਰਟ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਜਾਣ ਸਕੀਏ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਮੌਕੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਸਟੱਡੀ ਵੀਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਇਦਾਂ ਦਾ ਰਸਤਾ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ 12 ਪੜ੍ਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਡਿਗਰੀ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਬੜੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਜਿਹੜੇ GNM ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਨਰਸਿੰਗ ਵਾਲੇ BTech ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹੈਗੇ ਨੇ MTech ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਨੇ BEd ਵਾਲੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਬੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕੈਨੇਡਾ ਵਰਗੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਵਰਗੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਮੌਕੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਲਹਾਲ ਜਿਹੜੇ ਐਕਸਪਰਟ ਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਨੇ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਵੈਸਟਰਨ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਤੋਂ ਮਿਸਟਰ ਪ੍ਰਦੀਪ ਬਾਲਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਬੜੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਸੈੱਟ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸੈਮੀਨਾਰਸ ਨੂੰ ਅਟੈਂਡ ਕਰਨਾ ਤੇ ਜਾਣ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਹੈ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਕਿੰਨਾ ਪੜ੍ਹੇ ਹੋ ਕਿਹੜੇ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਤੀ ਆਪਣੀ ਸਟੱਡੀ ਆਈਲਟਸ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਬੈਂਡ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਾਏਗਾ ਜੀ ਸੈਮੀਨਾਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕਿ 29 ਤਰੀਕ 30 ਤਰੀਕ ਤੇ 31 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਸਰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸੋ 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜੀ ਬਰਨਾਲਾ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਤੇ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਦੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈਗੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ ਲੈ ਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ 30 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਮੋਗਾ ਤੇ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਇਦਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਤਿੰਨ ਸ਼ਹਿਰ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਵੱਧ ਤਦਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਦੇ ਬੱਚੇ ਫਗਵਾੜਾ ਆਸ-ਪਾਸ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ 31 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਦੇਹਰਾਦੂਨ ਤੇ ਜੰਮੂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹਿਮਾਚਲ ਪਾਸੇ ਦੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮੌਕਾ ਰਹੇਗਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਫੇਅਰ ਨੂੰ ਅਟੈਂਡ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ UK ਐਂਡ ਕੈਨੇਡਾ ਸੋ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰ ਲੈਣੇ ਸਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਮਬੈਸੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇਣਾ ਉਹ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਦੇਖਦੀਆਂ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਬੱਚਾ ਜੈਨੂਇਨ ਹੈਗਾ ਇਹਨੂੰ ਵੀਜ਼ਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਇਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਦੇਖੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਬਾਤ ਸਟੂਡੈਂਟ ਜਾ ਕਿਸ ਲਈ ਰਹੇ ਹਨ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੇ ਲਈ ਅਗਰ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੇ ਲਈ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ ਤਾਂ ਐਮਬੈਸੀ ਇਹੀ ਦੇਖਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕੀ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਕਿਆ ਪੜ੍ਹਨੇ ਕੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਬ ਇਹ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਪਤਾ ਕੈਸੇ ਲਗਤੀ ਹੈ ਬੱਚੋ ਕੀ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਸਟੱਡੀ ਦੇਖ ਕੇ ਬੱਚੇ ਕੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇਖ ਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਫੈਮਿਲੀ ਕੀ ਇਨਕਮ ਅੱਛੀ ਹੋਗੀ ਤਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਪੜੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਫੀਸ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਨਾ ਇੰਡੀਆ ਸੇ 5 ਗੁਣਾ 7 ਗੁਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭੀੜ ਪੈਸੇ ਲਗਤੇ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਲਗਤੇ ਹੈ ਤੋ ਹਾਓ ਦੇ ਵਿਲ ਸਰਵਾਈਵ ਤੋ ਐਮਬੈਸੀ ਦੇਖਤੀ ਹੈ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕਾ SOP ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਓਪਰ ਪਰਸ ਉਸਮੇ ਵੋ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਡਿਟੇਲ ਮੇ ਲਿਖ ਰਿਹਾ ਬੱਚੇ ਕਾ ਅਕੈਡਮਿਕ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਬੱਚੇ ਕੇ ਆਇਲਸ ਕਾ ਸਕੋਰ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਬੱਚੇ ਕੀ ਫੰਡਿੰਗ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਬੱਚੇ ਕੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਕੀ ਇਨਕਮ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਕਿਸ ਕਾਲਜ ਮੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਸ ਕੋਰਸ ਮੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੀ ਕੀ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ੇ ਐਮਬੈਸੀ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹਤੀ ਹੈ ਦੇਖੋ आज के डेट में सिर्फ इंडिया से बच्चा नहीं जा रहे पूरे वर्ल्ड से बच्चा जा रहा है जब पूरे वर्ल्ड से बच्चा जा रहा है तो बच्चे तो उनके पास पहुंच रहे हैं तो एग्जैक्टली उनका पर्पज़ यही है एम्बेसी बनाने का एम्बेसी को वीज़ा देने का या नहीं देने का कि कोई गलत बच्चा ना पहुंच जाए उनके पास इंटेंशनली बच्चे सिर्फ वही लेना चाहते हैं जो एग्जैक्टली अपना पढ़ाई करके अपना करियर बनाना चाहते हैं वो सेटल होना चाहते हैं वो एक अलग बात है बट वो पढ़ना चाहते हैं और वो पढ़ने का यही है जी प्रीवियस स्टोरी देख के प्रीवियस स्टडी देख के उसका जॉब का देख के जॉब की है नहीं की गैप में क्या किया है क्या नहीं किया उसके पास इनकम है पैसे हैं SOP स्टेटमेंट और पर्पज ये चीज़ें तो वेस्टर्न ओवरसीज हर एक कंट्री में डील करता है 15 साल का एक्सपीरियंस है जिसमें हम कैनेडा बहुत अच्छे लेवल पे ऑस्ट्रेलिया अभी मैं एरी की मीटिंग में था जिसमें हाई कमीशन भी आया था एम्बेसी भी आई हुई थी मतलब एरी बींग एरी मेम्बर बड़ा प्राउड फील होता है कि हम ऑफिसर के साथ बैठे हैं सामने बैठे हैं हम प्रेजेंटेशन सुन रहे हैं और एक लिमिटेड सा पूरे इंडिया से सर वही 150-200-250 बंदे होते हैं इससे ज़्यादा नहीं होते यूनिवर्सिटी हमारे साथ बैठी होती हैं ठीक है हम होते हैं तो ये बड़ा एक प्राउड फील होता है कि किस तरीके से बच्चों को वीज़ा देने हैं किस तरीके से नहीं देने हैं अभी जो बच्चों के बहुत वीज़ा रिजेक्ट हुए तो हमने क्रॉस टू क्रॉस क्वेश्चन करे हैं कि एग्जैक्टली जी वीज़ा ऑफिसर से क्यों वीज़ा रिजेक्ट हो रहे हैं क्या रीजन्स है क्या नहीं है वी विल डिस्कस इन डिटेल ऑस्ट्रेलिया के अलावा हम कनाडा बताया यूरोप करते हैं यूरोप में आपने किसी भी कंट्री में जाना है चाहे जर्मनी जाना है जर्मनी का अभी तक मेरा 100% सक्सेस रेट है आपने लातविया जाना है लिथुनिया जाना है फ्रांस जाना है स्विट्जरलैंड जाना है अब किसके अलावा डेनमार्क जाना है स्वीडन जाना है फिनलैंड का वीज़ा आया फिनलैंड का ऐसे बच्चे का वीज़ा आया 2016 पास आउट विदाउट आइल्स और स्पाउस वीज़ा स्पाउस मतलब 2016 पास आउट है
आयल्स की नहीं हुई विदाउट आयल्स, और स्पाउस वीजा तुर्को यूनिवर्सिटी में बच्चे का वीजा आया विदाउट इंटरव्यू, स्पाउस का कोई इंटरव्यू नहीं। स्टूडेंट से दो क्वेश्चन किए थे जी। दो क्वेश्चन स्टूडेंट से किए थे एम्बेसी में, इसके अलावा कुछ नहीं, दे गोट द वीजा। तो वेस्टर्न ओवरसीज आज आज मेरे 10-12 वीजे जर्मनी के निकले हैं, आज की आज मैं आपके स्टूडियो में आया हूँ, उससे पहले 10-12 बच्चों के वीजा आज निकले हैं। मेरे को 10-12 मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि 10 मेरे मेल में आ चुके थे और 2 की एक्सपेक्टेशन थी, उससे पहले स्टाफ से बात नहीं हुई, उससे पहले मैं आपके साथ सूट पे बैठ गया हूँ। इसके अलावा हम यूके बहुत अच्छा करते हैं, यूके में आज की डेट में यूनिवर्सिटीज में बैचलर मास्टर्स करनी है बच्चे ने विदाउट आयल्स विद आयल्स, ठीक है, 28 दिन पुराने फंड्स ही हैं सेविंग में या एजुकेशन लोन हो, बच्चों के वीज़ा निकल रहे हैं। विदाउट आयल्स भी है जिसके इंग्लिश में 65% मार्क्स हैं जी। या फिर क्या नाम है प्रोफाइल, क्या नाम है आयल्स के साथ हो 5.5 बैंड या 6 बैंड या 6.5 बैंड। इसके अलावा और भी कंट्री है, यूएस है, यूएस में हम अच्छे लेवल पर डील करते हैं, बट बशर्ते कि यहाँ पर इंटरव्यू बेस्ड वीज़ा है तो बच्चे की प्रिपरेशन कराते हैं, बच्चे का वीज़ा लगता है। साउथ कोरिया है जी। इसके अलावा जो बच्चे डायरेक्टली ऑस्ट्रेलिया नहीं जाना चाहते, वी हैव द टाई अप विद जेएसयू यूनिवर्सिटी सिंगापुर। सिंगापुर जाओ 6 महीने पढ़ो, उसके बाद वो जेएसयू यूनिवर्सिटी में आगे ऑस्ट्रेलिया में मूव कर सकता है, बशर्ते कि वो पढ़ना चाहता हो। अच्छा। तो आपने कनाडा जाना है, ऑस्ट्रेलिया जाना है, न्यूजीलैंड जाना है, न्यूजीलैंड बहुत अच्छा कर रहे हैं, ठीक है, डिप्लोमा है, बैचलर है, ग्रेजुएट डिप्लोमा, पीजी मास्टर्स। तो न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, यूके, यूएसए, यूरोप, साउथ कोरिया, सिंगापुर, साइप्रस, जहाँ भी जाना है वेस्टर्न ओवरसीज के बाद डेडिकेट टीम है, पूरा एक सिस्टम है मैम, पूरा एक सिस्टम है, 9 ऑफिस है, मेलबर्न में मेरा ऑफिस है, सिस्टम पूरा है, जो बच्चे का वीज़ा लग सकता है या नहीं लग सकता है पूरा डिटेल में रिसर्च है, हर एक सिस्टम अलग से बना हुआ है, फाइलिंग के लिए अलग टीम है, काउंसलिंग के लिए अलग टीम है, ट्रेनिंग के लिए अलग टीम है। तो ये सारी की सारी चीज़ें अगर आप सिस्टमेटिक करोगे तो क्यों नहीं वीजे आएंगे बच्चों के। तो एम्बेसी इंटेंशनली वीज़ा देना चाहती है, बशर्ते कि बच्चा जेन्युइन हो, और वो जेन्युइन कैसे बनाया जा सकता है, हम बच्चों को गाइड करके। एजेंट का बहुत बड़ा रोल है, एजेंट एक बच्चे का करियर बनाता है, एजेंट एक बच्चे का करियर बिगाड़ता है। अगर एजेंट अच्छा है, जेन्युइन है, होनेस्ट है, स्टूडेंट्स को करियर को अपना करियर समझते हैं, तो हर एक चीज पॉसिबल है। तो कविता मैम, एम्बेसी वीजा देना चाहती है बशर्ते कि स्टूडेंट जेन्युइन हो, बशर्ते कि वो एक जेन्युइन कंसल्टेंट से फाइल लगा रहा हो। जी हम सेमिनार्स कर रहे हैं, टाइम टू टाइम मैं सेमिनार्स करता हूँ, साल में इतने सेमिनार करता हूँ, बच्चों के घर तक पहुँचता हूँ मैं, छोटे छोटे शहरों में भी जाकर हम सेमिनार करते हैं ताकि बच्चों से मिलने का मौका मिले, बच्चों की प्रोफाइल चेक करने का मौका मिले, बच्चों के पेरेंट्स से बात करने का मौका मिले, ताकि एक बच्चा जेन्युइन तरीके से जा सके। तो 29 तारीख को जी आ रहे हैं जी हम बरनाला, फिरोजपुर, होशियारपुर, 30 तारीख को नवाशहर, मोगा, गुरदासपुर, और 31 अगस्त को देहरादून एंड जम्मू। आपने किसी भी कंट्री में जाना है, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूके, यूएसए, यूरोप, साउथ कोरिया, या आईएलटीएस करनी है, वी आर देयर। आप आइए, फाइल डिस्कस करिए, डिस्कस करने में तो कुछ नहीं जा रहा, डिस्कस करिए, होगा तो हम बताएंगे, नहीं होगा तब भी बताएंगे। और सबसे बड़ी बात, वीक से वीक प्रोफाइल का भी वीजा लिया जा सकता है, बशर्ते कि उसकी फाइल में वो जो पॉजिटिव चीजें हैं वो पकड़ के उस पर वर्क किया जाए। एजेंट्स को पता ही नहीं होता जी। सिंपल उसे पूछे जी नॉन मेडिकल वाला बच्चा किस कोर्स में देंगे, एक आईटी बोल देंगे। अरे और भी कोर्स है, आईटी में भी बहुत सी स्ट्रीम है, इलेक्ट्रिकल में भी बहुत सी स्ट्रीम जिन्हें पता ही नहीं होगा वो कितना भेजेगा, बड़ी प्रॉब्लम है। बीए वाले बच्चों को बोलते हैं जी हॉस्पिटल मैनेजमेंट कर लो। डू यू बिलीव मोर देन 200 ऑप्शंस हैं जिस बच्चे ने बीए की है। अच्छा। बशर्ते कि एक एक सब्जेक्ट पकड़ना पड़ेगा, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन उसके पास सब्जेक्ट है तो क्या कर सकता है, सोशियोलॉजी तो क्या कर सकता, उसके पास इकोनॉमिक्स तो क्या कर सकता है, बिजनेस तो अलावा बच्चों को भेजा ही नहीं जा रहा है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का तुसी कोर्स ला लो जी। तो बता रहा हूं ना मैम, लोग मतलब पूरा हार्ड वर्क नहीं करते और एम्बेसी यही देखती है, अच्छा ये भी बिजनेस मैनेजमेंट के लिए आ गया, ये भी होटल मैनेजमेंट के लिए आ गया, चलो इसको उड़ाओ, इसको रिजेक्ट करो। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी वीज़ा लेना चाहते हैं, बहुत इजी है, मार्केट में बहुत जेन्युइन कंसल्टेंट बैठे हैं। देखो एक छोटा सा एग्जांपल मैं देना चाहूँगा, आप अगर किसी डेस्टिनेशन पर जाना चाहते हैं, सपोज करो आप अपने शहर जलंधर से दिल्ली जाना चाहते हैं, आपका जो ड्राइवर होगा वो अगर अनपढ़ होगा, इलिटरेट होगा, उसको गाड़ी अच्छे तरीके से चलानी नहीं आएगी, तो आपको क्या डेस्टिनेशन पर पहुँचा देगा, नहीं पहुँचाएगा, एक्सीडेंट कर देगा, ठीक है। लेकिन आप एक आपका जो ड्राइवर है वो ट्रेंड होगा, फोकस्ड होगा, तो आप आराम से पिछली सीट पर बैठ कर सो सकते हो, आप अपने डेस्टिनेशन पर पहुंचोगे। सेम कंसल्टेंसी में अनपढ़, इलिटरेट,
डायरेक्ट टाइप जिसके नहीं है और जो सिर्फ पैसा कमाना चाहते हैं, अगर उनके पास जाओगे तो फंसोगे, एक्सीडेंट होगा, डेस्टिनेशन पे पहुंच नहीं पाओगे. जेन्युइन कंसल्टेंट होगा जो आपके करियर को अपना करियर समझता होगा, आपको जेन्युइन तरीके से बताएगा, कड़वा जरूर बोलेगा, नो कहने की कैपेसिटी भी वो रखता होगा. उस पर फेथ करो, आराम से बैठ के सो जाओ पीछे. आप आराम से कनाडा जाना है, ऑस्ट्रेलिया जाना है, न्यूजीलैंड जाना है, यूरोप जाना है, यूके जाना है, यूएसए जाना है, पहुंच सकते हैं, बशर्ते उस पर आपको फेथ करना पड़ेगा. जी बिल्कुल. सो विश्वास का होना बहुत जरूरी है जी. बाकी जिन्ना पुराना कंसल्टेंट होंगे ना, उन्होंने तजर्बा हो जाता है, उन्होंने पता होंगे कि किदा असं एम्बेसी तो वीजा कढ़ा सकते हैं, किदा दी प्रोफाइल्स नू वीजे मिलते हैं. सो फिलहाल जी अपनियां प्रोफाइल जड़िया है, यानी कि जो सारे दर्शक जी जो अपने बच्चों बाहर विदेशों के भेजना चाहते हैं, खास तौर पर जो पिंडा के साडे लोग है जी, वह काइंडली जाने के विजिट जरूर कराया करन. थोनू मौके मिलते हैं जी कि तुसी अपॉइंटमेंट लैके इन्हां दे ऑफिस भी विजिट कराया करो. तुहानू हर इंफॉर्मेशन जिहड़ी है जी साडे एक्सपर्ट दे वल्लों ब्रीफली तरीके दे विच तुहानू एक्सप्लेन की जाएगी, तुहानू दसी जाएगी. सो जिन्हां ने तो बारहवीं की हुई है अपने बच्चों नू लैके कि हाँ जी हुण तुसी सोच रहे हो भी इन्हां बाहर भेज दिए, तो तुसी तुहाडे वास्ते जरूरी है जी नंबर जिहड़े हैगे ने तुसी ओह कार्ड लैके, ते जिन्हां नाल आइल्स जिन्हां बच्चों ने कर लिया ओह स्कोर कार्ड लैके तुसी जरूर विजिट कर सकते हो. जिन्हां ने वीजे अपलाई किए सी वीजे नहीं आए, वो अपनी रिजैक्शन लैटर जिहड़ियां हैगियां ने ओह भी नाल लैके तुसी खड़ सकते हो जी इन्हां दे सेमिनार्स दे विच. इस तों अलावा जिन्हां ने अपनी फैमिली यानी कि स्पाउस वीजा की जिद्दां मैं गल कीती है, तो थानू मौके मिलते हैं घट्ट जिन्हां की स्टडी हुंदी है या गैप जो बहुत ज़्यादा हो जाता भी पाँच पाँच छे छे साल हो गए जी असीं तां घर ही बैठे हुण करिए तां की करिए, शायद साढ़े वास्ते तां कैनेडा दे सपने लैने ही बेकार ने. तो इदां दीआं गलत फहमियां जिहड़ी दिमाग दे विच नहीं लैके आने, रब दे आ कुछ नहीं पता जी किहनूं कित्थे भेज देवे. सो इस करके जी जिहड़े कंसल्टेंट हैगे ने ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਲਿਆ ਕਰੋ. ਅਤੇ ਫਿਲਹਾਲ ਵੈਸਟਰਨ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਦੇ ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਮਿਸਟਰ ਪ੍ਰਦੀਪ ਬਾਲਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ. ਥੈਂਕ ਯੂ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ.